वालेकुम नाजरीन मैं सैयद ज़ायरा आबदी आपकी मेज़बान आज हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का किस्सा लेकर आई हूँ अपनी पोस्ट में शुरू करती हूँ रब्बे शराली सदरी वयसली अमरी वालसानी यफ्तु कौली सल्ली अला मुहम्मदिन व अला कम्राहिम व आलाब्राहिम इन नमीदुमजीद अलहबारदिन मुहम्मदिन कमा तला इब्राहिम व व व अला अल इब्रब्राहिम इन मजीद यह पोस्ट मैं बनाई है मैंने असल में अपने वतन अज़ीज़ पाकिस्तान में जो लोग जाते हैं उस पर हुकूमत के खर्चे पर उम्रा करने और हज करने तो उनके लिए मैंने बनाई है शायद कोई लम्हा ऐसा हो जब उनको हिदायत मिल जाए मेरी तहरीर से ही हिदायत मेरी पोस्ट से हिदायत मिल जाए हज़रत दाऊद अल्लाह ताला के बहुत पसंदीदा नबी थे आपको खुशहानी अता हुई थी और आपके ऊपर जो किताब उतारी थी ज़बूर खुला बंद आलम ने वो ज़बूर शायरी की ज़बान में थी और जब आप उसकी तिलावत करते थे तो अल्लाह ताला के हुक्म से परिंदे पहाड़ चरंद परिंद सब जो पास होते थे वो भी साथ में शरीक हो जाते थे पढ़ने में और झूमते थे यहाँ तक के रवायत है कि बास परिंदे इतना वज्र में आते थे कि बेहोश हो जाते थे इतनी वो होने के बावजूद अल्लाह ताला के इतने पसंदीदा नबी होने के बावजूद अल्लाह ताला को ये पसंद नहीं आया कि वो बैतुल माल से अपना और अपने बाल बच्चों का पेट भरें सॉरी <coughs> तो होता ये था कि हज़रत दाऊल सलाम आ, सिविलियन कपड़ों में सिविल लोगों में मिल जाते थे जब उमूर नबूबत निपटा चुकते थे और पूछते थे कि तुम्हारा बादशाह दाऊद कैसा है तो एक दिन क्या हुआ कि एक शख्स इनके पास आया फरिश्ता आया बसूरत बशर उन्होंने पूछा उससे भी कि बताओ तुम्हारा बादशाह दाऊद कैसा है उसने कहा कि अच्छा है लेकिन उसके अंदर ये ख़राबी है कि वो अपना और अपने बाल बच्चों का पेट बैतुलमाल से ले कर भरता है और उसके बाद चूँकि वो फरिश्ता था तो वो गायब हो गया नज़रों से जब ओझल हुआ तो आप समझ गए कि परवर आलम को ये बात नागवार गुजरी है आप दिलगिर हुए और आपने अल्लाह ताला से कहा कि परवरदिगार मुझे कोई हुनर नहीं आता है तू मुझे बता कि मैं कैसे अपनी रोज़ी कमाऊँ तो मंगल के दिन हज़रत ज़िब्रील अमी वो लेकर नाजिल हुए जन्नत से लोहा लोहे को हदीद कहते हैं कुरान पाक में एक सूरा भी है हदीद उसमें यही सब तस्करा किया है आलम ने चुनाचे हजरत ज़ब्राह अमी अपने साथ लोहा लाए और बजाज़ परवरदिगार आलम ऐसा उनको अता कि यह सलाहियत के वो जब लोहे को अपने हाथ में लेते थे तो मिसल मोम के नरम हो जाता था और हजरत ज़ब्राह अमी ने उनको कड़ियाँ बनानी सिखाई पूरी ज़रा बनानी सिखाई कड़ियों को जोड़कर और इस तरह से फिर आप अपने लिए ज़रा बना के बेचने लगे उस जमाने में चूँकि जंगें बहुत होती थी तो आपने ज़रा की कीमत रखी चार हज़ार दिरहम लोग यकीनन इतने अमीर होंगे के लेते होंगे चार हज़ार दिरहम की ज़रा तो इस तरह से उनके पेट भरने का तो बैतल माल के बजाय अल्लाह ताला ने हलाल हाँ की रोज़ी का इंतज़ाम कर दिया वो भी हर हाँ हलाल की रोज़ी थी जो जमा होता है लोगों की लेकिन वो लोगों के ऊपर ही खर्च की जाती है हाकिमानने व वक्त उसे लूट लूट के नहीं खाते हैं उसमें से उम्र और हज नहीं करते हैं तो इसका मतलब यह है कि जितने लोगों ने अब तक ये जो नाजायज़ हज किए हैं नाजायज़ उम्रें किए हैं वो ताला के हुजूर तौबा करें मैं कोई आले में दीन नहीं हूँ मैं एक घरेलू मामूली सी घर में बैठने वाली औरत हूँ जो मैं पढ़ती हूँ अल्लाह कलाम खुदा से वो मैं अपने उसमें तहरीर में ले आती हूँ या बोल के बता देती हूँ कि ऐसा ऐसा है क्या अच्छा है क्या बुरा है जितना मेरे बस में होता है मैं खुद बड़ी गुनाहगार बनती हूँ तो इस तरह से आपने परवर दिगार आलम ने हज़रत दाऊद को रोज़ी अता की कि वो ख़ुद से कमाने लगे साथ में उमर नबूवत भी निपटाते थे तो ये चीज़ हमारे लिए भी देखिए कितना बड़ा सबक है कि हम हमारे हाकिमान एक तो तनखाँ लेते हैं पूरी पूरी बल्कि उनकी तनख्वाहों का तो क्या ही कहना है और न सिर्फ ये बल्कि जिनको नवाजते हैं उनको भी वो इस तरीक़े से आवाम का पैसा निचोड़ कर खून निचोड़ कर वो अपने लोगों का नवाजते हैं ज़रा सा सोचिए कि ये दुनिया हमेशा के लिए रहने वाली नहीं है आपकी आँखों के सामने है हक का अंजाम जनरल परवेज़ मुशर्रफ़ का अंजाम वो दौलत कहाँ गई जो उनके साथ रहा करती थी दुनिया में परवेज़ मुशरफ कैसे तनहाई में चले गए ना बीवी थी पास ना बेटा था और बीमारी का, का हजूम था और इसी तरीके से बेबसी से चले गए अल्लाह ताला से बस पना मांगने की का मुका मुकाम है ना दौलत काम आई ना वो बंगला काम आया जो इतना असासों से बढ़ के बनाया जो कुछ भी बनाया अल्लाह माफ़ी दे इसी तरीके से ज़ियाल को देख लीजिए कि उनका अंजाम तो आप लोगों के सबके सामने है कि खुदा जाने क्या हुआ जहाज़ के अंदर मामला अल्लाह ताला माफ़ी दे इसके अलावा जो पिछले पेशरो जा चुके हैं आप उनका अंजाम देखिए कि क्या क्या उन्होंने मुश्किलें झेली तब अकेले और रेड़ियाँ रगड़ के चले गए दुनिया से तो हम वक्त तोबा करने का दरवाज़ा खुला रहता है तो तोबा की तरफ लौट आइए कि हमने जो कुछ उम्रे किए हैं जो कुछ हज किए हैं और जो कुछ अपने लोगों का नवाजा है उसे वो कर दीजिए देखिए आपके सामने है जिसने जिस जज ने इनको फ़क़ार अली भुट्टो को सज़ा दी थी फांसी की फांसी तोसीक़ की थी उनके हाथों से लिखी गई थी फांसी की सज़ा जब उनका जनाजा उठाया गया बीच बाजार से गुजर रहा था शहद की मक्खियों के छत्ते ने हमला किया सारे उनके जो वो थे साथी वो छोड़ के भाग जनाजा उठाने वाले वो सब भाग के भाग गए जनाजा सड़क पे रखा रहा रात के अंधेरे में अल्लाह जाने किसने चंद लोगों ने ले जा कर सिपुर्द खाक कर दिया तो ज़रा सा सोचिए जब तक हम जिंदा होते हैं हमें खौफ खुदा होता ही नहीं है ये इस दुनिया को हम समझ लेते हैं कि ये दुनिया हमारे लिए जन्नत है खा लें पी लें बटूर लें हराम बना लें क्या क्या कर लें जज़ीरे ख़रीद लें लेकिन बिल आखिर बिल आखिर खुदा के घर जाना होता है एक दिन अपने तमाम हिसाब किताब लेकर, बुरा मत मानिएगा खुदा हाफिज़ फ़ि अमान अल्लाह व आखिर दावाना अलहमदुल्ल रब्बिल आलमीन वसलात वसलाम खैरबरसलीम वाल तयबी ताहरीन अपनी मेज़बान को इजाज़त दीजिए खुदाफि